ये बंदा एक दिन अपने खेतों से घूमने जाता है, तभी इसका दुश्मन इसको गोली मार देता है और वह बंदा गोली पकड़ लेता है और उसे बंदे को धमकी देता है कि मैं अगली बार तेरे को गोली से उड़ा दूंगा, लेकिन उसके पास बंदूक नहीं होती है। वह बंदूक बनाने के लिए एक लकड़ी का गद्दा उठा लाता है और जल्दी जल्दी लकड़ी का नाप ले लेता है। जब तक ये भाई बंदूक बनाता है, तब तक आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि जो बंदा अपने पापा से प्यार करता है वह इस वीडियो को लाइक जरूर करेगा। तभी वह भाई बंदूक बनाकर आ जाता है और उसे बंदे से बदला ले लेता है।